तो आ जाओ मेरे भाई, आज तुम्हें रूबरू कराता हूँ इस वर्ल्ड की टॉप 5 फास्टेस्ट बाइक से, और साथ ही बताता हूँ इन किलर्स मशीन की टॉप स्पीड। लेकिन जिनको भी किसी भी बाइक से रिलेटेड वीडियो चाहिए वो सब्सक्राइब करके उस बाइक का नाम कमेंट कर दो, मैं उस पर वीडियो बना दूंगा। वेल, नंबर 5 पर है डायमंड हाइपर स्पोर्ट प्रीमियर, जिसका टॉप स्पीड है 200 किलोमीटर पर लीटर। खैर, नंबर 4 पर आ जाती है डुकाटी 1199 पेनेगली आर एंड इसका टॉप स्पीड है 325 किलोमीटर पर लीटर। नंबर 3 लाइटनिंग LS 218, टॉप स्पीड है 351 किलोमीटर पर लीटर। बाय द वे, नंबर 2 पर आ जाता है कावासाकी निंजा S2R एंड इस बाइक का टॉप स्पीड है 400 किलोमीटर पर लीटर। एंड नंबर 1 पर है सभी बाइक्स का देवता MTT 420 RR एंड इस बाइक का टॉप स्पीड निकल कर आता है 273 किलोमीटर पर लीटर।